subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. और देख सकते हैं हमारे पास एक ओमनी कार है, ओमनी गाड़ी है, तो ये स्टार्ट नहीं हो रहा है और देखेंगे कि गाड़ी के अंदर क्या प्रॉब्लम है। और सबसे पहले हम दरवाज़ा को करते हैं ओपन। सबसे पहले आना है मीटर पे और मीटर पे चेक करना है हमें चेक लाइट। और दूसरा जो आ रहा है ये हमें जो की का है मोबिलाइज़र का लाइट है, ठीक है। तो हमें सबसे पहले चेक करना है कि ये ब्लिंकिंग नहीं होना चाहिए, ठीक है, स्टेबल रहनी चाहिए। और दूसरा है चेक लाइट, इंजन लाइट आना चाहिए। तो हमारा सिस्टम अभी काम कर रहा है प्रॉपर। और देखते हैं, उसके बाद हम मारते हैं सेल्फ और देखते हैं स्टार्ट होता है क्या गाड़ी। और देख सकते हैं ये गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रहा है करके। अब सीट को हम करेंगे बाहर और देखते हैं क्या प्रॉब्लम है। और देख सकते हैं सेल्फ हम लगाएंगे, पूरा सीट दोनों आगे का और ये पीछे का ढक्कन खोल लिया हूँ आपको दिखाने के लिए। हम सेल्फ मारते हैं और ये हमारा और सेल्फ मैंने ले रहा हूँ। देख सकते हैं गाड़ी बिल्कुल स्टार्ट नहीं हो रहा है। तो सबसे पहले करेंगे फ्यूल को हम चेक करेंगे। फ्यूल को चेक करने के लिए हमें दिखाते हैं आपको। फ्यूल को चेक करने के लिए हमें एक पाइप ये खोलना पड़ेगा, यानी ये जो इंजेक्टर में गया है ये वाली पाइप आप देख सकते हैं, डिस्ट्रीब्यूटर के जस्ट ऊपर में एक पाइप रहता है। ये पाइप को हम बाहर निकालेंगे और एक डब्बे के ज़रिए से चाबी ऑन करके हमें पेट्रोल को चेक करना है कि आ रहा है या नहीं आ रहा है, ठीक है। तो फटाफट कर लेते हैं इसको रिमूव। चाबी ऑन करते हैं, देख सकते हैं पेट्रोल आ रहा है, तो ये हमारा ठीक है। यानी फ्यूल ठीक है, फ्यूल आ रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। अब आप देखिए पेट्रोल तो आ रहा है करके। अब चेक करते हैं करंट और देखते हैं करंट आ रहा है या नहीं आ रहा है। तो सबसे पहले हम इसको निकाल के ऐसा रिमूव रख देते हैं और यहाँ पे करंट चेक करेंगे। और करंट देख सकते हैं, करंट जो आपको प्रॉपर बना रहा है। अब वायर में देख लेते हैं, प्लग वायर में न्यूट्रल है ना। हाँ न्यूट्रल है मार। देख सकते हैं इसमें करंट नहीं बना रहा है, बहुत हल्का बना रहा है करके। देख मार, बस। तो करंट नहीं बना रहा है, तो अभी केबल में हमें फॉल्ट लग रहा है। और इधर प्लग वायर में भी चेक कर लेता हूँ निकाल के, इधर करंट दे रहा है क्या नहीं। में चाहिए बनवे लोग चाहिए ना, जे लागल ना स्टैंड हुआ। और स्पार्क प्लग वायर में लेके कहीं बॉडी में टच करना हमें। ले मार, नहीं बिल्कुल नहीं प्लग वायर बना रहा है करंट। तो अभी हम करते हैं प्लग वायर निकालते हैं तीनों। और ये तीनों प्लग वायर निकल चुका है, देख सकते हैं प्लग वायर। और प्लग वायर देखते हैं अभी ख़राब है क्या सही है, कौन सा प्लग वायर ठीक है। और इसका चेक करेंगे, रेजिस्टेंस चेक करते हैं प्लग वायर का, ये ओम्स चेक करते हैं। एक मल्टीमीटर लेंगे और मल्टीमीटर लेने के बाद ये नॉब जो हमारा 20 के पे रहेगा, देख सकते हैं 20 के पे। और आपस में करने के बाद हमें 0 प्राप्त हो रहा है, मल्टीमीटर सही काम कर रहा है। अब क्या करेंगे, एक जो है हमारा एक जो मल्टीमीटर का प्रॉब किसी एक वायर में लगाना है और दूसरा इसी का लास्ट में एंड में लगाना है हमें इसमें। और देख सकते हैं दोनों छोर में मैंने लगाया हूँ, बट इसमें कोई भी रीडिंग नहीं आ रहा है। एक तो हमें इसके अंदर लगा लिया है और एक यहाँ पे लगाया है, एक ही हाथ से पकड़ा हूँ और देख सकते हैं इसके अंदर रीडिंग नहीं आ रहा है। यानी ये हमारा जो केबल पूरी तरह से ख़राब हो चुका है। दूसरा केबल चेक करते हैं और इसमें रीडिंग बिल्कुल नहीं, इसमें भी 0.25 लगभग हमारे 13, 14, 15 दिखाना चाहिए, तो इसमें भी रीडिंग नहीं है। तो ये भी केबल है ख़राब। अब चेक करते हैं ये केबल।
और ये चेक कर रहे हैं, देख सकते हैं 16,1662 यानी ये रेजिस्टेंस बता रहा है। तो ये हमारा एक वायर जो है प्रॉपर ठीक है, और ये हमारा एक वायर ख़राब है, और ये जो हो ये भी वायर ख़राब है। आपको इसमें दिखाए हमने, फिर से चेक करा देता हूँ। इसमें भी कोई रीडिंग नहीं दिखा रहा है, यानी ये दोनों का वायर ख़राब है। एक वायर हमारा जो है ये ठीक है। अब हम लाए हैं सेकंड हैंड वायरिंग, देख सकते हैं पूरा सेट कंप्लीट लाया हूँ, और इसको करेंगे चेक करते हैं, देखते हैं कौन सा कितना रेजिस्टेंस बता रहा है। ये अपना ओम्स बता रहा है, और इसको चेक करते हैं 1 बाय 1। 18 देख 76, ये हमारा जो एक वायर अभी चेक किया हूँ, एक वायर में हमारा जो 8.77 दिखा रहा है, 8075 ये हमारा प्रॉपर है। एक नंबर वायर में आप देखें एक बता रहा था। अब हम चेक करते हैं एक ये वायर, अब दूसरा वायर लेते हैं, इसको लेते हैं, और ये देखिए 9043 ये जो है अभी उससे थोड़ा बड़ा है वायर, तो इसमें जो है 9 थोड़ा बढ़ गया। तो ये भी वायर हमारा जो है ठीक है, हल्का वायर बड़ा है। और फिर दूसरा वायर चेक करते हैं, इसमें देखते हैं कितना रेजिस्टेंस है, और ये इसमें भी देख सकते हैं 951, 9057 और 58 के बीच, यानी ये तीनों वायर जो है परफेक्ट है। अब चेक करते हैं ये लंबा वायर जो अपना कॉइल में, हाई टेंशन कॉइल में गया है, इसको भी एक बार चेक कर लेते हैं। और ये देख सकते हैं इसमें 1137, यानी जितना केबल बड़ा है उतना ओम्स उसका। तो आपने देखे कि ये जो हमारा केबल है वो परफेक्ट है। ये केबल लगाएंगे तो 100% मेरी गाड़ी जो है स्टार्ट हो जाएगी। और ये हमारा 2 केबल ख़राब है, और इसमें रेजिस्टेंस जो है ओम्स जो है बहुत ज़्यादा बता रहा है ओम्स, तो हमें इसको भी हमें चेंज करना ही पड़ेगा, वरना मिसिंग करेगी गाड़ी। तो करते हैं इसको प्रॉपर चेंज, और देखते हैं गाड़ी स्टार्ट फिर कैसे हो रहा है। चलिए अब लगाते हैं इस केबल को, और हमारा ये केबल आ चुका है, एकदम ओरिजिनल केबल है। तो अब केबल को हम लगाएंगे 1 बाय 1। में तेरे चला, केबल हमारा लग चुका है, और देख सकते हैं 1 नंबर पे ये हम लगाए हैं। तो यहाँ से ये वायर हम चेक करेंगे, और हमारा ये 1 नंबर पे जाना चाहिए। तो 1 नंबर सिलेंडर पे हमारा इसको लगा देते हैं, और इसमें फिक्स प्रॉपर होना चाहिए, लॉक होना, और जब लगेगा तो टक करके आवाज़ आएगा। देखें इस तरह करके आवाज़ आना चाहिए, यानी ये अगर आवाज़ आ गया समझिए ये प्रॉपर तरीके से फिक्स हो चुका है। और अब हम लेते हैं 3 नंबर। 3 नंबर हमारा ये है, ये वाला, इस पे देखते हैं ये 3 नंबर। तो ये 3 नंबर को हम लगाएंगे, और 3 नंबर, और ये हमारा रह गया 2 नंबर, और ये हमारा एक्सटेंशन वाला है, बीच वाला एकदम साइड वाला। अब केबल तो लग चुका है, मारेंगे गाड़ी को सेल्फ, जरा मारना भाई। देख सकते हैं गाड़ी स्टार्ट हो चुका है, एक सेल्फ में गाड़ी स्टार्ट है। मार एक्सीलेटर ले।